हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आया हूँ ब्लूटूथ पे वीडियो, जो ब्लूटूथ नेकबैंड होते हैं हमारे, उस पर। जैसे कि मेरे पास ये ब्लूटूथ आया है। इस ब्लूटूथ में प्रॉब्लम है, जो ये साउंड नहीं आ रही है इसमें। ये पहले भी शायद रिपेयर किया गया है, वायर चेंज की है, तो अपने तरीके से की है बंदे ने। बट मैं आपको एक परफेक्ट तरीका बताऊंगा कि आप कैसे अपने, अगर ब्लूटूथ में ये फॉल्ट आ जाए, ये साउंड ना दे रहे हो, तो कैसे आप इसको सही कर सकते हैं, और वो भी बहुत इजी तरीके से। तो जैसे कि मैं अभी चेक कराता हूँ, ये मेरे पास फ़ोन है, इसको हम कनेक्ट करेंगे। और मैक्सिमम ये सभी ब्लूटूथ नेकबैंड आप इसी तरह से सही कर सकते हो, और वो भी अपनी ईयरफोन हैंड फ्रीज होती हैं उनसे। तो अभी मैं इसमें जो है ये वायर, जो हमारी हैंड फ्रीज होते हैं ईयरफोन, तो उसकी वायर इसमें सेट करूँगा, करके दिखाऊँगा। जैसे कि अभी ये है बोल्ट, कोई कंपनी है बोल्ट, इस कंपनी का ब्लूटूथ है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बोल्ट कर्व, ये यहाँ मैंने कनेक्ट कर दिया है। म्यूज़िक प्लेयर लगा के देखेंगे, और ये मैंने कर दिया है। आप तो अब आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे सॉन्ग चल रहा है, और वॉल्यूम भी फुल है, बट इसमें कोई साउंड नहीं आ रही है, कोई वॉइस नहीं आ रही है। तो हमें करना क्या है, पहले तो म्यूजिक स्टॉप कर देते हैं। अभी ये किसी ने रिपेयर पहले करवाया है, तो जिसने भी किया है उसने यहाँ पे वायर सोल्ड कर दी पुरानी वाली वायर के साथ। और ये देखिए, ये टूटी पड़ी है। तो अपने तरीके से सही किया है जिस भी बंदे ने इसको किया है। तो मैं जिस तरीके से करूँगा, परफेक्ट तरीके से करूँगा, ताकि देखने वाले को जज भी ना हो कि हमने इस तरह की कोई इसमें रिपेयर की है। तो पहले तो हम तो ओपन कर देंगे। जैसे कि ये देख सकते हैं, मैंने ये जो ईयरफोन की वायर है, ये वायर जो है ये निकाली है, और इसको हम इसमें सेट कर देंगे। तो इसको यहाँ पर रख देते हैं, और इसको ऑफ कर लेते हैं मैंने। और आपको अपने, तो अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो ब्लूटूथ फेंकने की ज़रूरत नहीं है, आपका खुद भी इसको सही कर सकते हो। इसको यहाँ से कट कर देंगे, यहाँ से भी कट कर दिया, और ये हमने साइड में फेंक दिया। वैसे ही इसके साथ भी यहाँ से कट कर दिया, और इसकी वायर जो है उसको निकाल दिया, और इसका स्पेस जो है ये भी
हमने निकाल दिया। और वैसे ही यहाँ पे भी इसको वायर को खींचेंगे इसमें जगह बना लेंगे ताकि हमारी जो वायर जो है, जो दूसरी लगाएंगे वो एग्जैक्ट वैसे ही लगे जैसे ऑलरेडी लगी होती है। तो हर ब्लूटूथ का अलग तरीका है। तो अभी इस वाली में इस तरह से है, तो अभी ये देखिए इसको भी साफ कर दिया, ये भी साफ है। दो यहाँ से कटी हुई वायर को निकाल देंगे। तो इसको हमने निकाल दिया। अब यहाँ से भी हम ये साइड वाली वायर को भी निकाल दिया। बहुत सिंपल सा तरीका है। अब इसको जो है हम यहाँ से कट कर देंगे। ऐसे तो ये वायर जो है, अब हम इसे इस तरह से अलग कर देंगे वायरों को, इस तरह से। तो अलग करने के बाद अभी जो है वायर यहाँ से पहले यहाँ से डालेंगे, फिर इस पॉइंट पे डाल देंगे। और यहाँ से इसको खींच लेंगे। और थोड़ा सा आगे से इस तरह से साफ करेंगे, इसकी वायर्स को निकाल देंगे। और उसी तरह दूसरी साइड वाली वायर को भी पहले यहाँ फिर यहाँ इस तरह से डालेंगे। और वायर निकालेंगे और फिर इसको सोल्ड कर देंगे। उसी तरह से इसको भी सोल्ड कर देंगे। तो अब हमारा सोल्डिंग हो गया। अब हम इसे जहाँ से हमने खोला था उसी पॉइंट पे अब इसको सोल्ड कर देंगे। तो वन साइड हमारी हो चुकी है। तो जैसे कि फ्रेंड्स एक साइड मैंने जो है वो सोल्ड कर दी है
जो दूसरी वायर है इसको हम सोल्ड करेंगे। तो एक वायर को जोड़ दिया। अब हम नंबर 2 वायर को जोड़ेंगे। तो फ्रेंड्स अब हमारी दोनों वायर जो है वो जुड़ चुकी है। तो ये वायर्स भी हमने जोड़ दी। अब इसको इस पे हम इस तरह से दोनों वायर पे, अगर ये ना हो तो आप टेप भी कर सकते हो कुछ भी, ताकि आपस में ये शॉर्ट ना हो। तो मैंने ग्लू यूज़ किया इसका। अब इसको चेक करके दिखाऊंगा आपको, फिलहाल ओपन में ही। तो हमारा ब्लूटूथ जो है वो ऑन हो गया। और हाँ, सॉन्ग्स प्ले। जैसे कि देख सकते हैं साउंड सुनाई दे रही है। तो हमारा जो ब्लूटूथ है वो बिल्कुल सही हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने ब्लूटूथ को जो है वो सही कर सकते हो। और इसको पैक करेंगे। तो इस तरह से जो है अब हमने ब्लूटूथ को जो है वो बिल्कुल सही कर दिया। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप अपने ब्लूटूथ नेकबैंड को सही कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी एक्टिवेट ज़रूर करें, जिससे कि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी जब भी कभी नई वीडियो डालूँगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।